लता मंगेशकर जी की कहानी आपका दिल खुश कर देगी। भारत की स्व नाइटिंगेल लता मंगेशकर जी की आवाज पीढ़ी दर पीढ़ी और भाषाओं से परे पहुंची। दिल को छू जाने वाले गानों से लेकर मस्ती से भरे गानों तक उन्होंने हजारों गाने गाए। उनकी मधुर आवाज ने उन्हें अनगिनत पुरस्कार दिलाए, जिनमें भारत रत्न भी शामिल है। पर लता जी की विरासत सिर्फ संगीत तक सीमित नहीं थी, वो उदारता की मिसाल थी। उन्होंने स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और आपदा राहत में मदद की। उनकी अमर धुनों और नेक दिल्ली ने दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ी है। शुक्रिया लता जी, हमारे दिलों की आवाज बनने के लिए। और ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।